अस्सलाम वालेकुम। नईम खान ट्रैक्टर चैनल ते सब भाइयों को खुश आमदीद। अज तमाम भाइयों वास्ते लैके आया 5 अदद ट्रैक्टर फॉर सेल। सब तो पहले कि पेज ते नवे ने पेज नू फॉलो कर ले सन, वीडियो नू लाइक कमेंट ते शेयर जरूर करे सन ताकि हर आने वाली वीडियो भाइयों तक पहुँच सके। साडी लोकेशन मुल्तान शरीफ बहावलपुर रोड अड्डा लाड़दी है। साडा राबता नंबर 9 बलोच 0315 60 82 437, अली हसन बलोच 0310 49 46 112। पैरों सब ट्रैक्टरों का व्यू करासा। वीडियो पूरी वेखनी है ताकि ट्रैक्टरों की कंडीशन, प्राइस ते लोकेशन के मुतलक तमाम मालूमात मिल सके। 265 स्पेशल है, मॉडल 1986 है। माशाल्लाह शो पेटी का खूबसूरत ट्रैक्टर है। शो पेटी का कोई 13 का ट्रैक्टर पास है। पुरानी टचिंग है, बाकी नक्या नुक्या का साफ है। इंजन पंप गेयर इसे दा चंगे, सेल्फ स्टार्ट है। हांडे टूपा का अपने किसी चीज़ की कोई रद्दो बदल कोई नहीं। पिछले टायर कोई 12-13 का ने जर्नल दे ने, रिम रूम साफ ने। अगले टायर 8 ने। नंबर ट्रैक्टर नू पंजाब दा। डिमांड ट्रैक्टर की इंतहाई मुनासिब है। डिमांड ट्रैक्टर की फाइनल कोई 15 लाख, मजीद मौके ते थोड़ी बहुत कमी बेशी हो वैसी। 640 मॉडल 2007। माशाल्लाह ट्रैक्टर नू छोटा जिहा खूबसूरत बंपर लगे हुए। बंपर ट्रैक्टर के नाल मिल सी माशाल्लाह। बाकी शो पेटी का 13 ने ट्रैक्टर पास है। शो पेटी का माशाल्लाह ट्रैक्टर खूबसूरत है। बाकी इंजन पंप गेयर इसे दा चंगे, सेल्फ स्टार्ट है। पिछले टायर कोई जर्नल दे 14 काने ने, अगले टायर अद्धे ने। नंबर पंजाब दा। डिमांड ट्रैक्टर की इंतहाई मुनासिब है। डिमांड ट्रैक्टर की कोई फाइनल 16 लाख, मजीद मौके ते थोड़ी बहुत मजीद ही प्यार मुहब्बत हो वैसी। 265 1986 मॉडल है। माशाल्लाह ट्रैक्टर ये भी खूबसूरत है। शो ट्रैक्टर ते 0 मीटर रखी हुई है। पेटी का ट्रैक्टर कोई 12-13 का ने बढ़ता है, भी पुरानी टचिंग है। बाकी इंजन पंप गेयर इसे तो पूरे नक्या नुक्या का साफ है, सेल्फ स्टार्ट है। पिछले टायर कोई 14 का ने सर्विस देने, रिम रूम साफ ने। अगले टायर कोई 8 का ने। नंबर पंजाब दा। डिमांड ट्रैक्टर की इंतहाई मुनासिब है। डिमांड ट्रैक्टर की कोई फाइनल 15.5 लाख, मजीद मौके ते थोड़ी बहुत कमी बेशी हो वैसी। हांडे टूपा का अपने किसी चीज़ की कोई रद्दो बदल कोई नहीं, सेल्फ स्टार्ट है। 260 2023 मॉडल स्पेशल एडिशन। अगले टायर 0 मीटर मिलन जा रहे ने कट गुडी वाले। बाकी शो पेटी तो 14 ने ट्रैक्टर पास है। इंजन पंप गेयर इसे तो पूरे टोटल बंद है, कोई खोलपट कोई नहीं। पिछले टायर 14 ने पैंथर देने। नंबर आल पंजाब दा। फाइल हर चीज़ मौके ते कंप्लीट है, सेल्फ स्टार्ट है। डिमांड ट्रैक्टर की इंतहाई मुनासिब है। डिमांड ट्रैक्टर की फाइनल को अपन मिलन जा रहा 18.5 लाख है। मजीद मौके ते थोड़ा बहुत प्यार मुहब्बत करा दे सा। 14 ने ट्रैक्टर पास है। शो पेटी का अगले टायर 0 मीटर ने, पिछले टायर 14 ने। माशाल्लाह खूबसूरत गाड़ी, मॉडल 2022 640। माशाल्लाह ट्रैक्टर में छत बंपर खूबसूरत लगे हुए। बंपर छत ट्रैक्टर के नाल मिल सी। छत तो सामान तो बगैर माशाल्लाह ट्रैक्टर भी अधूरे है। पूरा 15 ने पास मिलन जा रहा अपन। शो पेटी का इंजन पंप गेयर से तो पूरा 15 ने पास है। माशाल्लाह शो पेटी का भी खूबसूरत ट्रैक्टर है। डिमांड ट्रैक्टर की इंतहाई मुनासिब है। डिमांड ट्रैक्टर की फाइनल कोई 5 लाख, मजीद मौके ते थोड़ी बहुत कमी बेशी हो वैसी। सेल्फ स्टार्ट, इंजन पंप गेयर से तो पूरा ओपन लेटर कैश चे। नंबर ट्रैक्टर नू कोई नहीं लगा, ओपन रसीदें चे। प्यारे भाई कोई फाइनल मालिक 5 लाख डिमांड आदे, मजीद मौके तो थोड़ी बहुत प्यार मोहब्बत करा दे सा। साडी लोकेशन मुल्तान शरीफ बहावलपुर रोड अड्डा लाड़दी है। साडा राबता नंबर 9 बलोच 0315 60 82 437, अली हसन बलोच 0310 49 46 112। जिस भाई नू जेड़ा ट्रैक्टर चाहिए उसी साडे नाल राबता कर सकदा है। साडे कोल न्यू ते पुराने ट्रैक्टर फॉर सेल मौजूद होंदे ने।